म्यू आई। तो म्यू आई इज ए सिंबल फॉर केमिकल पोटेंशियल ऑफ एनी कंपोनेंट आई इन ए सिस्टम, ठीक है, बिकॉज इन द सिस्टम देयर मे बी मेनी कंपोनेंट्स। सो द पार्शियल मोलल गिव्स फ्री एनर्जी आर पार्शियल मोलल गिव्स पोटेंशियल ऑफ ए कंपोनेंट आर ऑफ ए कॉन्स्टिट्यूएंट इन ए मिक्सचर एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर इज गिवेन द नेम केमिकल पोटेंशियल एंड दिस नेम वॉज गिवन बाई विलार्ड गिब्स, ठीक है। इट इज मैथमेटिकली रिप्रेजेंटेड बाई द सिंबल म्यू, ठीक है, इट इज रिप्रेजेंटेड बाई द सिंबल म्यू। हेंस द केमिकल पोटेंशियल म्यू आई, दैट इज केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए कंपोनेंट आई इन ए सिस्टम इज द चेंज इन द केमिकल फ्री एनर्जी ऑफ द सिस्टम पर मोल, ठीक है, एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर व्हेन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अदर कंपोनेंट्स आर कॉन्स्टेंट, ठीक है, एंड दिस इज इक्वल टू जी आई बार। तो जी आई बार इज द पार्शियल मोलल फ्री एनर्जी ऑफ ए कंपोनेंट आई इन ए सिस्टम। दिस बार इंडिकेट्स द पार्शियल मोलल फ्री एनर्जी ऑफ ए कंपोनेंट आई। तो जी आई बार इज रिप्रेजेंट्स द पार्शियल मोलल फ्री एनर्जी of a component I in a system and it is also designated by a symbol mu I, ठीक है, and it generally represents the change in the free energy of a system which arises due to addition of one mole of a particular substance I, keeping the temperature, pressure and number of moles of other components as constant. So in an open system the Gibbs potential G can be expressed as G is equal to F T P N1 N2 and Ni. This means that free energy of an open system depends on the temperature, pressure and number of moles of all the constituents present in the system, ठीक है। So if a system contains larger number of components say n1 n2 1 2 3, मतलब i components are there, ठीक है, or n components are there, n1 is the number of moles of component 1, n2 is the number of moles of component 2, similarly ni is the number of moles of the component ith component, ठीक है। So the free energy of an open system, ठीक है, depends on temperature, pressure and number of moles of all the constituent present in the system. बेटा यदि आप बायो ग्रुप के हैं तो इसका ये मतलब हुआ कि G इज इक्वल टू F, F मीन्स ए फंक्शन, ठीक है, तो G इज ए फंक्शन ऑफ टेम्परेचर, प्रेशर एंड नंबर ऑफ मोल्स ऑफ ऑल द कंपोनेंट्स प्रेजेंट इन द सिस्टम, ठीक है। इट मीन्स दिस एक्सप्रेशन इंडिकेट्स दैट फ्री एनर्जी ऑफ एन ओपन सिस्टम will depend on temperature, pressure and number of moles of all the components present in the system, ठीक है ना। तो function term shows the dependence of G on the terms which are written in the bracket like T, P, N1, N2 and Ni. So by partial differentiation, ठीक है, of this expression we can write dG, ठीक है, is equal to the partial differential of G with respect to pressure, keeping temperature and number of moles of all the components constant. That is, the free energy of the system may change with change in the temperature, with change in the pressure, or with change in the number of moles of all the components. Okay?
So del G by del P indicates the variation in the free energy of the system, which arises only due to the change in pressure when temperature and number of moles of other components are constant. And dP indicates the change in pressure. Plus the second term, del G by del T at constant P, N1, N2 and Ni, this indicates the variation in free energy with temperature when pressure and number of moles of all the components are constant. Similarly, the third term, del G by del Ni, Tp, N2, del G by del N1, Tp, N2, N3, and Ni. Here you have left N1, because you are looking to the change in this free energy of this system, which will arise due to the change in the number of moles of component number one only at constant temperature pressure, keeping the number of moles of other components at constant. Similarly, del G by del N I represents the change in free energy of the system, which arises due to the variation in the number of moles of ith component when temperature, pressure, and number of moles of other components except ith component remain constant. ठीक है, तो this is a mathematical way how to write the change in a term G, which depends on the other terms like T, P, N1, N2, and Ni. It means change in the free energy will be related with the change in temperature, change in pressure, change in number of moles of other components, all the components, when other parameters are constant. ठीक है, because the free energy will change if you change the temperature while pressure and number of moles are constant. The free energy of the system may also change if you change the pressure, keeping temperature and number of moles of the components constant. The free energy of the system may change only if you are changing the number of moles of only one component, say first component in the mixture, while temperature, pressure and number of moles of are constant. Similarly, the change in the number of moles of all the components will contribute. Sir, some students are trying to join the class. Please let. अच्छा बेटा, wait a little. बेटा जरा join करा दो सब बच्चों को. My dear students, it will be my sincere submission to you that try to be in time. Otherwise, it creates a disturbance not only to you but me too. It is my submission. Okay? So, the change in free energy will be related with the change in temperature, pressure, and number of moles of all the components. Okay? By the expression D. G del G is equal to partial derivative del G by del P at
हाँ हेलो बेटा, कहाँ तक पढ़ाए थे जहां से डिस्कनेक्ट हो गया, जरा बताओ। सर, वो जहाँ पे आप बता रहे थे कि प्रेशर मोल्स और टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, दो को कांस्टेंट कर एक पे डिपेंडेंट गिव्स एनर्जी निकाल सकते अच्छा हैं। अच्छा जरा बैक करो बेटा स्लाइड्स। और बैग बेटा, हेलो, और यस बैग सर, चलें। केमिकल यस सर, पोटेंशियल अरे उसे पढ़ा। शुरू से ही यहां से सर, अभी यस फिजिकल सर, ये सिग्निफिकेंस स्लाइड शुरू हो होने रही वाला थी था, बस अच्छा फिजिकल ये सिग्निफिकेंस शुरू होना आप था। यस सर, यहां यस से। सर, ठीक है बेटा, यस वेट लीजिए। हाँ देखो, तो लुक टू पॉइंट नंबर वन, ठीक है, आप भी सिग्निफिकेंस। इफ ए स्मॉल अमाउंट डी एन आई मोल्स ऑफ द कंपोनेंट आई, आप अपने दिमाग बेटा एक सिस्टम इमेजिन करो जिसमें बहुत सारे डिफरेंट तरह के आपके मॉलिक्यूल्स हैं, उनके मोल्स की संख्या एन वन एन टू एन थ्री एंड आई की संख्या है एन आई, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ आई कंपोनेंट इज एन आई। एंड सपोज यू आर एडिंग ए स्मॉल अमाउंट, फर्दर यू आर एडिंग ए स्मॉल अमाउंट डी एन आई मोल ऑफ कंपोनेंट आई इन दी सिस्टम, ठीक है ना, एट कांस्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर कीपिंग द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अदर कंपोनेंट्स एज कांस्टेंट। मीन्स इफ यू आर बेयरिंग दी कंपोजिशन, ठीक है ना, ऑफ दिस सिस्टम बाई एडिंग ए वेरी स्मॉलर अमाउंट ऑफ आई एथ कंपोनेंट, ठीक है ना, दैट इज डी एन आई मोल्स ऑफ आई एथ कंपोनेंट, ठीक है, देन व्हाट विल हैपन, द फ्री इनर्जी चेंज, फ्री इनर्जी ऑफ दिस सिस्टम विल इंक्रीज। सो द इंक्रीज इन फ्री इनर्जी पर मोल ऑफ आई एथ कंपोनेंट एडेड विल बी गिवन बाई डी जी, दैट इज फ्री इनर्जी चेंज एट कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेशर व्हेन नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अदर कंपोनेंट्स आर कांस्टेंट इज इक्वल टू म्यू आई इंटू डी एन आई, वेयर दिस म्यू आई इज द केमिकल पोटेंशियल ऑफ कंपोनेंट आई, ठीक है, ओके, एंड व्हेन दिस म्यू आई इज मल्टीप्लाइड बाय दी नंबर ऑफ मोल्स एडेड दैट इज डी एन आई, द इंक्रीज इन फ्री इनर्जी डी जी एट कांस्टेंट टी एंड पी व्हेन नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अदर कंपोनेंट्स कांस्टेंट विल बी इक्वल टू म्यू आई डी एन आई, ठीक है, तो वेयर केमिकल पोटेंशियल म्यू आई इज इक्वल टू डेल जी बाई डेल एन आई वन एन टू एंड सो ऑन सो फोर। फ्रॉम दिस इक्वेशन इट फॉलोज दैट द केमिकल पोटेंशियल ऑफ द आई केमिकल पोटेंशियल ऑफ कंपोनेंट आई इज द इंक्रीज इन द गिव्स फ्री एनर्जी ऑफ द सिस्टम व्हिच आकर्स ड्यू टू एडिशन ऑफ वन मोल ऑफ द आईथ कंपोनेंट एट कांस्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर व्हेन अदर कंपोनेंट्स रिमेन अनअल्टर्ड, मींस व्हेन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अदर कंपोनेंट्स रिमेन्स कांस्टेंट। द पार्शियल मोल, सेकेंड पॉइंट, द पार्शियल मोलल गिव्स फ्री एनर्जी आर पार्शियल आर द केमिकल पोटेंशियल इज इंडिपेंडेंट ऑफ द मास, इज इंडिपेंडेंट ऑफ द मासेज बट इज नॉट इंडिपेंडेंट ऑफ द कंपोजिशन ऑफ द सिस्टम, हेंस केमिकल पोटेंशियल इज द इंटेंसिव प्रॉपर्टी ऑफ द सिस्टम एंड मस्ट हैव द सेम वैल्यू एवरीवेयर विद इन द सिस्टम इन इक्विलिब्रियम। कहने का मतलब बेटा, इफ ए सिस्टम इज इन इक्विलिब्रियम, ठीक है ना, द केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए पर्टिकुलर कंपोनेंट विल रिमेन सेम एट ईच एंड एवरी पॉइंट, ठीक है, एंड यू नो दैट व्हेन एवर एन एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी इज डिवाइडेड बाई मोल्स आर नंबर ऑफ मोल्स आर ग्राम वेट देन इट बिकम्स इंटेंसिव प्रॉपर्टी। तो केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए कंपोनेंट इन ए सिस्टम इज इट्स इंटेंसिव प्रॉपर्टी। थर्ड पॉइंट, मैटर फ्लोज स्पॉन्टेनियसली मीन्स ऑटोमेटिकली, मैटर फ्लोज ऑटोमेटिकली फ्रॉम ए रीजन ऑफ हाई केमिकल पोटेंशियल टू ए रीजन ऑफ लो केमिकल पोटेंशियल, ठीक है,
तो आई विल इम्फेसाइज अबाउट दिस पॉइंट टू ए ग्रेटर एक्सटेंट यूजिंग दिस नेम विच इज बीइंग गिवन टू द केमिकल पोटेंशियल इज द एस्केपिंग टेंडेंसी दैट इज म्यू आई स्टैंड फॉर एस्केपिंग टेंडेंसी ऑफ ए कंपोनेंट दैट इज फ्लोइंग टेंडेंसी ऑफ ए कंपोनेंट आई फ्रॉम वन रीजन टू द अदर रीजन. Consider a substance I to be present in two different regions, alpha and beta. My dear students, are you hearing me and seeing and sharing the slides? Yes, sir. Acha beta. Suppose you have a system which has been divided into two regions, alpha and beta, by a permeable membrane. Suppose this dotted line indicates a membrane, theek hai, which allows the डीएन मॉलिक्यूल्स, ठीक है ना, फ्रॉम अल्फा रीजन टू मूव टू द बीटा रीजन. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है ना सिस्टम? इसको देखिए और यहाँ से आपको लगेगा कि दिस इंडिकेट्स द ट्रांसफर ऑफ डीएन मोल्स ऑफ ए कंपोनेंट आई फ्रॉम वन रीजन अल्फा टू अनदर रीजन बीटा. सो कंसीडर ए सबस्टेंस आई टू बी प्रेजेंट इन टू रीजन्स two different regions alpha and beta of a system. Suppose mu I alpha and mu I beta be the values of chemical potential of a substance I in these two regions alpha and beta, theek hai, of the system. And if dn, or you can say dni, if dn mole of substance I is transferred from region alpha to beta, then according to equation 9, what you can write? Change in free energy in the region alpha will be equal to mu I alpha into change in the number of moles. Theek hai? That is dn I or dn, because dn moles of dn moles of a particular component I are transferred from alpha region to beta region. So then what will happen? The free energy in the alpha region will decrease and it will be given by minus dgi alpha should be equal to mu I alpha into dn I. Okay? Dekho beta. When you are transferring DNI or DN moles from region alpha to beta, so there will be decrease in free energy in the region alpha. And this will be equal to mu I alpha into minus DNI. Similarly, since DNI moles are added to the region beta, therefore the free energy of the beta region will increase. And this will be given by DG I beta is equal to mu I beta into dn, ठीक है ना? तो here dn moles are added to beta region and in alpha region dn moles are transferred from this region. So there will be decrease in free energy in the first region and there will be increase in the free energy in beta region. Then what will happen to the total energy? The total free energy of the system, the total change in the free energy of the substance in the system will be given by dg is equal to di alpha plus di beta, and this should be equal to minus d minus mu I alpha dn. Dekho beta, yahan se dgi alpha is equal to mu I alpha into minus dn, or it will be equal to minus, dekho, it will be equal to minus mu I alpha dn, ऐसे होगा बेटा, ठीक है? तो आप लिख रहे हो यहाँ dg I alpha is equal to minus mu I alpha dn plus dg I beta, and for this dg I beta you are writing mu I beta into dn, ठीक? और the net free energy change, net free energy change dg will be equal to minus mu I alpha plus mu I beta dn. Now let us make the comment on this expression. Dg is equal to minus mu I alpha plus mu I beta dn. Now
इफ म्यू आई अल्फा इज ग्रेटर देन म्यू आई बीटा, ठीक है बेटा, इसका क्या मतलब हुआ, इफ द केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए कंपोनेंट आई इन अल्फा रीजन इज ग्रेटर देन द केमिकल पोटेंशियल ऑफ द सेम कंपोनेंट इन बीटा रीजन, इसका यही मतलब हुआ ना, म्यू आई अल्फा इज ग्रेटर देन म्यू आई बीटा, इट मींस द केमिकल पोटेंशियल, इफ द केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए कंपोनेंट आई इन अल्फा रीजन इज ग्रेटर देन इट्स केमिकल पोटेंशियल इन द बीटा रीजन, देन फ्रॉम दिस एक्सप्रेशन व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ फ्री एनर्जी डीजी, इट शुड बी निगेटिव, डीजी विल बी लेस देन जीरो, ठीक है, दैट इज फ्री एनर्जी चेंज इज निगेटिव, एंड यू नो दैट इफ फ्री एनर्जी चेंज इन ए सिस्टम इज निगेटिव, ठीक है ना, इट मीन्स दिस चेंज इन फ्री एनर्जी इज अराइजिंग ड्यू टू द ट्रांसफर ऑफ डी एन आई मोल्स फ्रॉम अल्फा रीजन टू बीटा रीजन, ठीक है, सो इफ डी जी इज लेस देन जीरो देन यू विल से दैट द ट्रांसफर ऑफ द सबस्टेंस फ्रॉम द रीजन अल्फा टू द बीटा रीजन विल टेक प्लेस साइमल्टेनियसली, इट मीन्स ए मैटर फ्लोज फ्रॉम ए रीजन विच हैज हायर केमिकल पोटेंशियल टू ए रीजन वेयर इट्स केमिकल पोटेंशियल इज लो, ठीक है, हेंस द सबस्टेंस फ्लोज फ्रॉम ए रीजन ऑफ हायर केमिकल पोटेंशियल टू ए रीजन वेयर द केमिकल पोटेंशियल इज लो, एंड दिस फ्लो विल कंटिन्यू टिल द सबस्टेंस इन बोथ द रीजन्स हैव द सेम वैल्यू ऑफ केमिकल पोटेंशियल, हेंस एट दिस स्टेज डी जी विल बी इक्वल टू जीरो एंड हेंस द सिस्टम विल बी एट इक्विलिब्रियम, बेटा इन जनरल यू नो दैट इफ फ्री एनर्जी चेंज इन ए सिस्टम विच टेक्स प्लेस एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो इन ए सिस्टम वेयर चेंजेस टेक प्लेस एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर, इफ इट इज इक्वल टू जीरो यू से दैट द सिस्टम इज इन इक्विलिब्रियम, सिमिलर इज द सिचुएशन हियर ऑल्सो, इफ द केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए गिवेन कंपोनेंट रिमेन्स सेम एट ईच एंड एवरी पॉइंट इन द सिस्टम विल बी इन इक्विलिब्रियम, द केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए कंपोनेंट ऑफ ए कंपोनेंट इन ए सिस्टम, the chemical potential of a component in a system is directly proportional to the escaping tendency of that component. Next significance you can understand in this way, for a pure substance, ठीक है, जैसे मान लीजिए बेटा बीकर में वाटर केवल आपने ले लिया है तो इट इज वन कंपोनेंट सिस्टम, फॉर ए प्योर सबस्टेंस the chemical potential is equal to the molar free energy, it's a molar free energy, that is mu is equal to g upon n, where n is the number of moles, that is free energy divided by number of moles, that is free energy per mole. Next beta jara kholo, next topic partial determination of नेक्स्ट स्लाइड, ठीक है बेटा, सो फार वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द पार्शियल मोलर फ्री एनर्जी आर केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए कंपोनेंट आई इन ए सिस्टम एंड वी हैव डिस्कस्ड इट्स सिग्निफिकेंस, नाउ let us talk about the determination of partial molar quantity which may be either partial molar volume, partial molar enthalpy, ठीक है ना, about the determination of partial molar volume, ठीक है, ओके आई एम टेकिंग इट एज एन एग्जाम्पल, ठीक है, हाउ टू डिटरमिन द पार्शियल मोलर वॉल्यूम, ठीक है, नाउ बेटा थोड़ा सा इसको आप अपने दिमाग में एक सिस्टम कंसीडर करिए, बाइनरी सिस्टम, ठीक है ना, बाइनरी सिस्टम ऐसे कंसीडर करिए
जैसे आपने 1 किलोग्राम, सपोज यू हैव टेकन 1 किलोग्राम वाटर इन ए बीकर, ठीक है, 1 किलोग्राम आप वाटर इन ए बीकर, ठीक है, ओके, और इसमें आप मैग्नीशियम सल्फेट ऐड करिए बैरिंग अमाउंट्स में, MgSO4। इसका मतलब बेटा आप क्या करेंगे, बहुत सारे बीकर लीजिए और हर बीकर में 1-1 किलोग्राम आप वाटर लीजिए, समझ में आ रहा है, और मैग्नीशियम सल्फेट की क्वांटिटी, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटी डिफरेंट डिफरेंट बीकर्स में ऐड करिए, समझ में आया। इट मींस यू आर टॉकिंग अबाउट ए बाइनरी सिस्टम, ठीक, तो इन सच सिस्टम्स कीपिंग द क्वांटिटी आर नंबर ऑफ मोल्स, 1 किलोग्राम वाटर मींस 55.51 ग्राम मोल ऑफ वाटर, तो यू आर कीपिंग द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ वाटर कॉन्स्टेंट इन ऑल द बीकर्स, ठीक है, बट यू आर बेयरिंग द अमाउंट ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट इन ऑल द बीकर्स, इट मीन्स यू आर चेंजिंग द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट इन ऑल द बीकर्स, ओके। सो कंसीडर ए सोल्यूशन कंपोज्ड ऑफ सबस्टेंसेज ए एंड बी, मान लो सबस्टेंस ए क्या है, वाटर, और सबस्टेंस बी क्या है, मैग्नीशियम सल्फेट, ठीक है, तो कंसीडर ए सोल्यूशन कंपोज्ड ऑफ सबस्टेंसेज ए एंड बी, नाउ टू मेजर द पार्शियल मोलल वॉल्यूम ऑफ कंपोनेंट बी, मान लीजिए कंपोनेंट बी क्या है, मैग्नीशियम सल्फेट, एंड कंपोनेंट ए क्या है, वाटर, सो टू मेजर द पार्शियल मोलल वॉल्यूम ऑफ कंपोनेंट बी, और पार्शियल मोलर वॉल्यूम आप कंपोनेंट बी कैसे डिफाइन करेंगे, वी बी बार इज इक्वल टू डेल वी बाई डेल एन बी बार व्हेन टेम्परेचर प्रेशर एंड नंबर ऑफ मोल ऑफ कंपोनेंट नंबर वन इज कांस्टेंट। इसका मतलब वी बी बार इंडिकेट्स द पार्शियल मोलर वॉल्यूम ऑफ कंपोनेंट बी व्हिच इज इक्वल टू चेंज इन द वॉल्यूम ऑफ द सिस्टम which arises due to addition of D and B moles of component B when temperature, pressure and number of moles of component A are constant. ठीक है, okay. So I have told you that the partial molar volume will change. It will be dependent on the number of moles. ठीक है, so if you go on bearing the number of moles of magnesium sulfate, ठीक है, इन 1 किलोग्राम वाटर, देन व्हाट विल हैपन, द पार्शियल मोलर वॉल्यूम ऑफ द कंपोनेंट बी दैट इज मैग्नीशियम सल्फेट एट एवरी कंसंट्रेशन विल बी डिफरेंट, तो वी बी बार इज इक्वल टू डेल वी दैट इज चेंज इन द वॉल्यूम, नेट चेंज इन द वॉल्यूम ऑफ द सिस्टम डिवाइडेड बाय द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कंपोनेंट बी एडेड when the temperature, pressure and number of moles of component 1 is constant or component A is constant. So consider, बेटा इसी को थोड़ा सा ध्यान से समझो, इस example को ध्यान में रखते हुए जो magnesium sulfate का water में solution है. So consider a solution composed of substances A and B. To measure the partial molar volume of component B, that is magnesium sulfate, which will be defined by V bar, VB bar is equal to del V by del N B at constant temperature and pressure and number of moles of component A constant. We prepare solutions. देखो बेटा, not a single solution. We prepare solutions at desired temperature and pressure. मान लीजिए room temperature और atmospheric pressure पर आप करना चाह रहे हैं. मतलब एक table पर बहुत सारे बीकर रखिए, हर बीकर में 1-1 किलोग्राम वाटर आप रखिए, तो क्या है बेटा, इन बीकर्स में का टेम्परेचर, जो कंटेंट है वाटर, उसका टेम्परेचर कांस्टेंट है और प्रेशर क्या है, सब बीकर में जो वाटर है उनकी सरफेस पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही है, ठीक है, सो वी प्रिपेयर सॉल्यूशंस ऑफ एट डिजायर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर से एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर एंड रूम टेम्परेचर ऑफ ऑल
which contain a fixed number of moles of component A, that is water content, or number of moles of water are constant, because all beaker contain 1 kilogram, means in all beaker the number of moles of water is fixed, 55.51 mole. Shiva, इसको उधर का तो अभी बाद में बात करेंगे पर. वीक, अच्छा ठीक है बेटा. सो कंसीडर ए सोल्यूशन कंपोज्ड ऑफ सब्सटेंस ए एंड बी टू मेजर द पार्शियल मोलर वॉल्यूम ऑफ कंपोनेंट बी. वी बी बार इक्वल टू डेल वी बाय डेल एन बी बार एट कांस्टेंट टीपी एन ए. वी प्रिपेयर सोल्यूशंस, ठीक है, वी प्रिपेयर डिफरेंट सोल्यूशंस, ठीक है, एट ए डिजायर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर, which contain a fixed number of moles of component A, but varying more numbers, varying by loss of NB, that is varying number of moles of component B. We then plot the measured solution volume V. देखो बेटा, जब आप different different quantity magnesium sulphate की different different beakers में add करते जाएंगे तो देयर में बी वेरिएशन इन दी वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम ऑफ दी सिस्टम. सो व्हेन, नहीं सॉरी, एट कांस्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर, ऑल ऑफ विच कंटेन द फिक्स नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कंपोनेंट नंबर ए बट वेरिंग बाय लूज ऑफ नंबर बी. वी देन प्लॉट द मेजर्ड सोल्यूशन वॉल्यूम वी वर्सेज एन बी. ठीक है बेटा, देखो, चेंज इन नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कंपोनेंट बी विल चेंज द वॉल्यूम ऑफ द सिस्टम. ठीक है, सो नाउ यू आर बायरिंग एन बी एंड मेजरिंग द वी अकॉर्डिंगली. सो यू हैव टू प्लॉट द वॉल्यूम वर्सेज नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द कंपोनेंट बी एडेड. So we plot the measured volume, solution volume V versus NB. The slope of the V versus NB curve at any composition is then VB bar, that is partial molar volume of the component B for that composition. The slope at any point on the curve is formed by drawing the tangent line at that point and measuring its slope. ठीक है, once VB bar, that is partial molar volume of component B, has at a particular concentration of or at a particular number of mole of it has been measured or has been determined from the slope, partial molar volume of the substance at that particular composition can be calculated from the relation V, that is total volume is equal to NA, that is number of moles of A, into partial molar volume of component number component A plus number of mole of B component B into its partial molar volume VB bar. ठीक है, since you are taking only one component solvent A and magnesium sulphate as component B, ठीक है, therefore total volume of such a system will be given by number of moles of water into partial molar volume of water plus number of mole of magnesium sulphate into number of moles partial molar volume of magnesium sulphate. So from this we have VA bar, that is partial molar volume of the solvent A or component A will be equal to total volume V minus NB into VB bar divided by NA. So once the partial molar volume of a one component is determined by from the slope of the tangent run on V versus NB curve, then the partial molar volume of another component, say solvent, can be determined from this relation. Now let me provide you an example. ठीक है, this figure which is given here is a plot
ऑफ वी वर्सेस नंबर ऑफ मोल्स ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट आर फॉर एक्वस सॉल्यूशन ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट वेयर यू हैव एडेड बेयरिंग नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कंपोनेंट्स कंपोनेंट मैग्नीशियम सल्फेट. सो फिगर गिवन बिलो प्लॉट्स वी दैट इज मेजर्ड वॉल्यूम ऑफ द सिस्टम ठीक है आर मेजर्ड वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन वी वर्सेस एन बी दैट इज नंबर ऑफ मोल्स ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट फॉर मैग्नीशियम सल्फेट एक्वस सॉल्यूशन दैट कंटेन्स ए फिक्स्ड अमाउंट दैट इज 1000 किलोग्राम ऑफ वाटर एंड 1000 ग्राम ऑफ वाटर मीन्स 55.5 मोल ऑफ वाटर ठीक है एट 20 डिग्री सेंटीग्रेड एंड 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर ठीक है. कहने का मतलब बेटा आपने डिफरेंट बीकर्स लिया हर बीकर में एक एक किलोग्राम दैट इज 1000 ग्राम वाटर रखा हर एक में वाटर की मोल की संख्या 55.5 है ठीक और ये सभी बीकर 20 डिग्री सेंटीग्रेड दैट इज रूम टेम्परेचर और एक 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर रखे हुए हैं ठीक है. ओके नाउ इन बीकर्स ठीक है फ्रॉम 1 to 10 बीकर्स ठीक है ऑल कंटेनिंग 1 किलोग्राम ऑफ वाटर यू आर एडिंग डिफरेंट अमाउंट ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट इट मीन्स यू आर एडिंग डिफरेंट नंबर ऑफ मोल्स ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट. सो फॉर 1000 ग्राम ऑफ द सॉल्वेंट एन बी दैट इज नंबर ऑफ मोल्स ऑफ बी इज न्यूमेरिकली इक्वल टू द सॉल्यूट मोलिटी इन मोल पर किलोग्राम. अब देखो बेटा यहाँ से सपोज यू आर हैविंग ए प्लॉट ऑफ वॉल्यूम वी वर्सेस नंबर ऑफ मोल्स ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट एडेड एंड यू आर गेटिंग ए कर्व लाइक दिस ठीक. तो यूजिंग फिगर दिस फाइंड वी मैग्नीशियम सल्फेट वी बार मैग्नीशियम सल्फेट दैट इज पार्शियल मोलल वॉल्यूम ऑफ बी एंड वी बी बार एच टू मीन्स पार्शियल मोलल वॉल्यूम ऑफ वाटर. तो क्वेश्चन इज फ्रॉम दिस डाटा आर फ्रॉम दिस ग्राफ यू हैव टू डिटरमिन द पार्शियल मोलल वॉल्यूम ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट एंड पार्शियल मोलल वॉल्यूम ऑफ वाटर ठीक है एट 20 डिग्री सेंटीग्रेड एंड 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर ठीक है विथ मोलल्टी 0.1 मोल पर किलोग्राम दैट इज पार्शियल मोलल वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट एंड पार्शियल मोलल वॉल्यूम ऑफ वाटर व्हेन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट इज 0.1 मोल पर किलोग्राम. सिमिलरली व्हेन एन बी इज 0.2 मोल पर किलोग्राम एन बी इज 0.3 मोल पर किलोग्राम 0.3 मोल पर किलोग्राम एन बी इज 0.4 मोल पर किलोग्राम यू विल हैव करस्पॉन्डिंग वॉल्यूम्स ठीक है. ड्राइंग द टेंजेंट लाइन एट 0.1 मोल ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट पर किलोग्राम ऑफ वाटर वन फाइंड इट्स स्लोप टू बी 1 सेंटीमीटर क्यूब पर मोल एट मैग्नीशियम सल्फेट मोलल कंसंट्रेशन 0.1 मोल पर किलोग्राम एंड एट मैग्नीशियम सल्फेट 0.1 मोल पर किलोग्राम द सॉल्यूशन वॉल्यूम वी इज इक्वल टू 1001.70 सेंटीमीटर क्यूब दैट इज व्हेन यू एड 0.1 मोल ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट टू 1 किलोग्राम ऑफ वाटर द वॉल्यूम इज 1001.70 सेंटीमीटर क्यूब एंड दिस सोल्यूशन हैज 0.10 मोल ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट एंड 1000 ग्राम ऑफ वाटर विच इज 55.51 मोल ऑफ H2O. अब देखो बेटा यहाँ से स्लोप कैसे निकालोगे वॉल्यूम कितना है 100,000.190 यहाँ से देखो व्हेन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट इज 0.3 जैसे 0.1, 0.2, 0.3 When the number of moles of magnesium sulfate is 0.3, the volume of the system is 1001.90 centimeter cube, RML. ठीक? And when the number of moles of magnesium sulfate is 0.1, here, 0.1, ठीक? The volume is, of the solution is 1001.70, ठीक है? It means the variation in the number of moles of the magnesium sulfate is changing the volume. So slope will be equal to change in the volume
डिवाइडेड बाय चेंज इन द नंबर ऑफ मोल्स। तो ठीक है, तो दिस व्हेन यू चेंज द नंबर ऑफ मोल्स फ्रॉम 1 to 0.3 मोल, द चेंज इन द वॉल्यूम, चेंज इन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द वाटर पर मोल ऑफ द मैग्नीशियम सल्फेट एडेड, इट इज 1.0 सेंटीमीटर क्यूब पर मोल। दैट इज पार्शियल मोलर वॉल्यूम ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट इज 1.0 सेंटीमीटर क्यूब पर मोल एट मोलरिटी इज इक्वल टू 0.1 मोल पर किलोग्राम। इन दिस वे एट एवरी मोलरिटी ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट, एट एवरी कंसंट्रेशन ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट, यू कैन डिटरमिन द पार्शियल मोलर वॉल्यूम ऑफ द मैग्नीशियम सल्फेट। सो नाउ यू कैन यूज दिस फार्मूला दैट वी इज इक्वल टू एन ए वी ए बार प्लस एन बी वी बी बार, आफ्टर हैविंग डिटरमिन द वैल्यू ऑफ वी बी बार एट 0.1 मोलर कंसंट्रेशन, यू कैन कैलकुलेट पार्शियल मोलर वॉल्यूम ऑफ द वाटर। सो हियर वी इज इक्वल टू एट 0.1 मोलर कंसंट्रेशन वॉल्यूम इज 1001.7 क्यूब, ठीक है, एंड दिस विल बी इक्वल टू 55.55, देखो बेटा मोल नंबर ऑफ मोल्स ऑफ वाटर इन 1 किलोग्राम में 55.55 मोल इनटू पार्शियल मोलर वॉल्यूम ऑफ H2, दैट इज एन ए इज इक्वल टू 55.55, वन नहीं बेटा 55, बिकॉज 1 किलोग्राम ऑफ वाटर कंटेन्स 55.55 मोल्स ऑफ वाटर। तो 55.55 मोल इनटू पार्शियल मोलर वॉल्यूम ऑफ वाटर प्लस नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द मैग्नीशियम सल्फेट, दिस इज 0.10 मोल। व्हेन दिस मच नंबर ऑफ मोल ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट इज प्रेजेंट, द पार्शियल मोलर वॉल्यूम कैलकुलेटेड फ्रॉम द प्लॉट वी बी बार इज 1.0 सेंटीमीटर क्यूब पर मोल एज यू हैव डिटरमिंड हियर, एज यू हैव डिटरमिंड हियर फ्रॉम द स्लोप, ठीक है। तो दिस इज 1.0 सेंटीमीटर क्यूब पर मोल। सो फ्रॉम दिस देखो बेटा वी दिस इंटू दिस प्लस दिस इंटू दिस एंड टोटल वी इक्वल टू 1001.7। सो फ्रॉम दिस 1001.7 इज इक्वल टू 55.5 इंटू वी बार H2O प्लस 0.10 इंटू 1.0, ठीक है। तो वॉल्यूम पार्शियल मोलर वॉल्यूम वी बार H2O विल बी इक्वल टू 18.04 सेंटीमीटर क्यूब पर मोल। सो माय डियर स्टूडेंट्स आई स्टॉप इट हियर राइट नाउ बिकॉज आई एम हैविंग अनदर क्लास फ्रॉम 10। So I have to take breakfast and then I have to go for other class. Please bear with me. ठीक है, on next Tuesday, ठीक है, I think that we should have the same mode of discussion, that is by this online mode. And meanwhile, I will explore the possibility where I will be capable of teaching this class offline mode or not. Please let me know one thing. How many of you are here in the campus, have got the hostels, and how many of you can join offline class? So merely 10 to 12 students go for online class, others join online only. No, once again, how many of you can join your class offline? Sir, hardly 10 to 12 students. And I think that all of you are feel easy to join your classes by this online mode, lecture class by online mode. Yes sir, online is fine. Yes sir. Today I say my student, my son, to send the lectures what I have delivered last term and today, theek hai, to send to you. So today by evening you will get the note of the lecture which I have delivered, taken in these 2 days. Okay? Okay, sir. Thank you. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Ah, beta, bolo. Sir, आप Google Classroom का invite फिर से send कर सकते हैं क्या? क्योंकि बहुत सारे students का invite वो accept नहीं हो रहा था।
अच्छा बेटा मैं भेज दूंगा, मैं लेट मी गो टू द यूनिवर्सिटी, ठीक है, आई विल कलेक्ट द योर इंफॉर्मेशन, डिटेल्ड इंफॉर्मेशन फ्रॉम द डिपार्टमेंट, ठीक है, देन आई विल अलाउ ऑल टू ज्वाइन, ठीक है, एंड आई विल ऐड ऑल ऑफ यू टू माय क्लास, ओके ओके सर, थैंक यू बेटा, थैंक यू सर। सम ऑफ द ईमेल आईडी हां बेटा एक्चुअली किसका बेटा? सर मेरा ईमेल आईडी चेंज हो गया है, पुराना ईमेल आईडी हम नहीं यूज में है और वही रजिस्टर्ड। अच्छा विधि, यू विधि त्रिपाठी स्पीकिंग? यस सर। अच्छा ठीक है बेटा, मैं डिपार्टमेंट जाऊंगा, आपका नया मेल आईडी वहां होगा, उसको ले आऊंगा, फिर ऐड कर लूंगा, ओके। एक्चुअली मैं आपके डिपार्टमेंट में नया मेल आईडी नहीं है, मैं आपको अपने ओरिजिनल ईमेल आईडी से मेल कर देंगे आपके ईमेल आईडी से। अच्छा कर देना बेटा, तो हम ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है, ठीक है, थैंक यू सर, थैंक यू बेटा, थैंक यू सर। हाँ बेटा बोलो, और कुछ कहना चाह रहे हो? यस सर, एक्चुअली द प्रॉब्लम वाज दैट सर कि not only 10 to 12 students who are just taking the offline classes, it's all about 30 to 40, and might be from the next week it will be around 30-40 students, they will surely come because the hostel has been opened, so it's obvious about that everyone is just coming to hostel, and they are just coming to hostel, it means that they are just coming to the department for just taking the offline classes, so if